So now come to the difference micro and macro. क्या फर्क है दोनों में? बताया already decision में बहुत बड़ा फर्क पड़ता है. So let's see. In micro economics is basically the study of behavior of individuals. Whereas on the other end, macro is the study of overall economic phenomena. So micro is the study of individual, whereas macro is overall. अभी देखो micro के theories जो थे, कौन-कौन से theories हैं micro में? Consumer behavior, consumer कैसे behave करता है, production, producer का कैसे, pricing कैसे decide होती है, equilibrium of market, ये हो गए एक छोटे level पे micro. अभी पूरा as a country, trade cycle, employment, इंडिया के employment situation क्या है? Financial system, fiscal system, foreign trade, इंडिया का international trade का क्या situation? ये जब हम study कर रहे हैं, international trade कैसे कम ज़्यादा होगा, business cycle में कैसे change हो रहे हैं, ये सब किस में आएगा? Macro. So, in micro, there is a partial equilibrium analysis. Partial equilibrium, हाँ, सभी factors नहीं, एक micro level पे, कुछ assumptions रहते हैं, so it's known as partial equilibrium. Whereas in macro it is known as general equilibrium. यहाँ पे जो price रहती है market में micro economics में price are relatively price, whereas here absolute price. Okay? इतना ही ध्यान रखना, both हो गया. So क्या था पहला? It is the individual study of individual. ये था overall. यहाँ पे partial equilibrium, general equilibrium. Relative price, absolute price. और ये बहुत सारे theories. ये micro economics के अलग-अलग theories, consumer behavior, production. Whereas यहाँ पे रहता है employment, trade cycle, foreign trade, etc. Getting? So, ये था difference between micro and macro. Now, come to the next part, that is nature of business economics. क्योंकि हमारा subject क्या है? Economics, nature of economics. Economics का nature क्या है? Nature of business economics mainly अभी. Economics तो हमें इतना, हमारा subject क्या है? Business economics. So हमें deal किससे करना है? Business और economics ये दोनों साथ में integration. जैसे हमने देखा ना, what is business economics? Integration of economic theories with business practices. So business economics का क्या nature है? Let's see. So first, business economics is a science. What is science? पहला nature और पहला feature of business economics is a science. What do you mean by science, बच्चों? Science is a systematized body of knowledge. हाँ, ये ऐसा distinct definition देख. Science is a systematized body of knowledge which establishes causes and effect relation. हाँ, so science क्या है? एक systematic knowledge है. दो variables का knowledge बताता है, उसको हम science बोलते हैं. What is science? जो दो variable का, like H2O, दो hydrogen, एक oxygen लिया, पानी बन गया. This is science. So क्या business economics भी ऐसा एक science है? हाँ, business economics में भी हम बोल सकते हैं, अगर price बढ़ी तो demand कम होगी. जैसे H2O से हम कंफर्म बोल सकते हैं साइंस में पानी बनेगा, तो यहां पे भी हम कंफर्म बोल सकते हैं प्राइस बढ़ी तो डिमांड कम होगी. सो देखो, बिजनेस इकोनॉमिक्स इंटीग्रेट द टूल ऑफ डिसीजन साइंस सच एज मैथमेटिक्स, स्टेट्स एंड इकोनॉमेट्रिक्स विद इकोनॉमिक थ्योरी टू अराइव एट द एप्रोप्रिएट स्ट्रेटजी फॉर अचीविंग द गोल्स. सो इकोनॉमिक्स में भी हम मैथ्स, स्टैट्स, वेरियस अदर थ्योरीज का यूज करके हम एक कंक्लूजन पे आते हैं. दिस इज, दैट्स व्हाई इट इज अ साइंस. सो फर्स्ट, बिजनेस इकोनॉमिक्स इज अ साइंस. नेक्स्ट इज बेस्ड ऑन मैक्रो माइक्रो. हाँ, एक मिनट है. इकोनॉमिक्स का भी हमने जस्ट दो टाइप देखे, एक माइक्रो एक मैक्रो. तो बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली किससे डील करता है? सो बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली डील्स विद माइक्रो. माइक्रो मीन्स स्मॉल, एक बिजनेस यूनिट से, एक फर्म से. सो बेस्ड ऑन माइक्रो
बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली किससे डील करता है? माइक्रो, इज बेस्ड लार्जली ऑन माइक्रो, बेस्ड लार्जली ऑन माइक्रो, सिंस बिजनेस इकोनॉमिक्स कंसर्न विथ डिसीजन प्रॉब्लम ऑफ इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट, इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट के प्रॉब्लम सॉल्व करता है, क्योंकि बिजनेस इकोनॉमिक्स का मेन यूज ही क्या है? डिसीजन लेना है. तो डिसीजन किसके लेगा? पूरी कंट्री के या बिजनेस के? बिजनेस के. और बिजनेस क्या है? पूरे कंट्री है, एक स्मॉल थिंग है, स्मॉल माइक्रो. सो बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली किससे डील करता है? माइक्रो, मैक्रो से नहीं, माइक्रो. दो पॉइंट क्लियर है? फर्स्ट इज बिजनेस इकोनॉमिक्स इज साइंस, सेकंड इज बेस्ड ऑन माइक्रो इकोनॉमिक थियरीज. इनकॉर्पोरेट्स एलिमेंट ऑफ मैक्रो. हाँ, बट मैक्रो भी उसको सोचना पड़ेगा, इनकॉर्पोरेट मैक्रो भी स्टडी बिजनेस इकोनॉमिक्स में करनी पड़ेगी. मैक्रो मीन्स पूरी कंट्री, पूरा. सो अभी बिजनेस नॉट वर्क इन वैक्यूम. बिजनेस क्या अलग थलग कहीं एकांत में काम नहीं कर रहा, वैक्यूम में काम नहीं कर रहा, बिजनेस इस कंट्री में ही काम कर रहा. सो बिजनेस यूनिट इज वर्क इन एनवायरमेंट, इकोनॉमिक एनवायरमेंट. सो आजू बाजू के एनवायरमेंट का भी बिजनेस पे इफेक्ट पड़ेगा. बिजनेस यूनिट किस में काम कर रहा है? एक इकोनॉमिक एनवायरमेंट. सो दो बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली डील्स विथ माइक्रो, बट फिर भी उसको मैक्रो का ध्यान रखना पड़ेगा. अब बिजनेस यूनिट डज नॉट ऑपरेट इन वैक्यूम, इट इज अफेक्टेड बाय एक्सटर्नल एनवायरमेंट. सो उसका एक्सटर्नल एनवायरमेंट से भी इफेक्ट होता है. दैट्स वाई इसमें मैक्रो भी, माइक्रो मतलब एक सिंगल यूनिट, मैक्रो यानी पूरा. सो एक्सटर्नल एनवायरमेंट भी इसको इफेक्ट करता है, इसके लिए इसमें मैक्रो का भी स्टडी होगा. गेटिंग? देन फोर्थ, बिजनेस इकोनॉमिक्स इज द आर्ट ऑफ, एज इट इन्वॉल्व प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ रूल्स एंड प्रिंसिपल. ओके, पहले क्या बताया गया था? बिजनेस इकोनॉमिक्स क्या है? साइंस. अब वो क्या बोल रहे हैं? बिजनेस इकोनॉमिक्स इज अ आर्ट. अभी थोड़ी देर बाद बोलेंगे कॉमर्स. सो देखो अभी क्या बोल रहे हैं, बिजनेस इकोनॉमिक्स इज अ आर्ट. आर्ट किसे बोलते हैं बच्चों? आर्ट, कला. आर्ट किसे बोलते हैं? जो चीज हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं, प्रैक्टिकली अप्लाई होती है, वो कला है. लाइक अभी कोई सिंगर गा के सुना रहा, हम प्रैक्टिकली देख रहे हैं यार बहुत अच्छा गा रहा है, इट इज एन आर्ट. कोई आदमी अच्छा डांस कर रहा है, इट इज एन आर्ट. सो इकोनॉमिक्स इज एन आर्ट. आर्ट कैसा है? आर्ट, इसको आर्ट्स कैसे क्या बोला गया? सो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ रूल्स एंड प्रिंसिपल फॉर अटेनमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव. जिसको हम प्रैक्टिकली अप्लाई करके जो चाहिए वो रिजल्ट पा सकते हैं, उसे आर्ट बोलते हैं. जो हम प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकते हैं, कला है. तो बिजनेस इकोनॉमिक्स इज एन आर्ट, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, बिकॉज इट इन्वॉल्व्स प्रैक्टिकल एप्लीकेशन. दो वेरिएबल का रिलेशन है तो वह साइंस, और जिसका प्रैक्टिकली हम अप्लाई करके कुछ रिजल्ट निकाल सकते हैं, उसको बोलते हैं आर्ट. सो बिजनेस इकोनॉमिक्स इज आर्ट एज वेल एज साइंस, बिकॉज ये दो वेरिएबल का रिलेशन बताता है तो ये साइंस है, प्लस इसको हम प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकते हैं तो ये आर्ट है. गेटिंग? देन यूज ऑफ थियरी ऑफ मार्केट एंड प्राइवेट एंटरप्राइज. यस, बिजनेस इकोनॉमिक्स मेनली यूज द, लार्जली यूजेस द थियरी ऑफ मार्केट एंड प्राइवेट. यस, दिस इज अगेन एन इंपॉर्टेंट पॉइंट. प्रैग्मेटिक अप्रोच, दैट इज रियलिस्टिक. हाँ, बिजनेस इकोनॉमिक्स हैव अ प्रैग्मेटिक अप्रोच, मतलब रियलिस्टिक अप्रोच, जिसकी थ्योरी सही में रियल में अप्लाई किया जा सकता है. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज एब्स्ट्रैक्ट एंड प्योरली थियोरेटिकल. माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है ना, वो सिर्फ थियोरी, प्योरली थियोरी. एंड एनालिसिस इकोनॉमिक फिनोमेना अंडर अनरियलिस्टिक एजम्पशन. अनरियलिस्टिक माइक्रो इकोनॉमिक, डिमांड सप्लाई, ये अनरियलिस्टिक एजम्पशन रहता है. जैसे डिमांड में एक एजम्पशन रहता है, अदर थिंग्स रिमेन सेम. अब यार अदर थिंग्स कभी लाइफ में सेम होती है क्या? कुछ भी सेम नहीं रहता अपनी लाइफ में. हाय देन. सो अदर थिंग, ये अनरियलिस्टिक एजम्पशन के साथ वो माइक्रो इकोनॉमिक थियरीज है. तो माइक्रो इकोनॉमिक्स थियरीज आर प्योरली थियोरेटिकल. माइक्रो इकोनॉमिक्स में जो भी थियरीज है वो क्या है? थियोरेटिकल, कोई प्रैक्टिकल नहीं. वेर एज इन कॉन्ट्रास्ट, बिजनेस इकोनॉमिक इज अ प्रैग्मेटिक इन अप्रोच
It tackles practical problem which the firm face in the real world. Business economics is the practical, whereas microeconomics is purely a theoretical science. फर्क आया, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है? सिर्फ थियरी, कोई प्रैक्टिकल एप्लीकेशन नहीं, क्योंकि जो एजम्पशन है वो हाईली अनरियलिस्टिक है, वैसा कभी होता ही नहीं. वेयर एज बिजनेस इकोनॉमिक्स वैसा नहीं करता. बिजनेस इकोनॉमिक्स का अप्रोच प्रैग्मेटिक है, मतलब रियलिस्टिक. नेक्स्ट फीचर इज द इंटरडिसिप्लिनरी नेचर. बिजनेस इकोनॉमिक्स का दूसरे डिसिप्लिन के साथ भी रिलेशन है. बिजनेस इकोनॉमिक्स सिर्फ इकोनॉमिक्स माइक्रो एंड मैक्रो से रिलेशन नहीं रख रहा, बाकी डिसिप्लिन लाइक मैथ्स, स्टैट्स, ऑपरेशनल रिसर्च, उनसे भी काम पड़ता. सो इंटरडिसिप्लिनरी इन द नेचर एज इट इनकॉर्पोरेट टूल फ्रॉम अदर डिसिप्लिन सच एज मैथ्स, ऑपरेशनल रिसर्च, मैनेजमेंट थियरी, अकाउंटिंग, मार्केटिंग, फाइनेंस, स्टैट्स, इकोमेट्रिक्स, इकोनोमेट्रिक्स. सो बिजनेस इकोनॉमिक्स का एक और फीचर इंटरडिसिप्लिनरी इन द नेचर, दूसरे डिसिप्लिन से भी नेचर. नेक्स्ट इज नॉर्मेटिव. नॉर्मेटिव क्या रहता है तो हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे. आ जाओ, और देखो बच्चों भी वापस से साइंस, साइंस अभी इकोनॉमिक्स, जब हमने बोला साइंस अभी इकोनॉमिक्स के भी वापस से और दो टाइप कर दिए, नॉर्मेटिव एंड पॉजिटिव. एक का बोलना इकोनॉमिक्स इज अ पॉजिटिव साइंस, एक का बोलना इट इज अ नॉर्मेटिव साइंस. सो क्या रहता है ये पॉजिटिव साइंस और अ नॉर्मेटिव साइंस, या पॉजिटिव इकोनॉमिक्स नॉर्मेटिव. योर अटेंशन, बताते. पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब न्यूट्रल, विच विल प्रेजेंट होल सिचुएशन बट डज नॉट प्रेजेंट, डज नॉट पास एनी जजमेंट. पॉजिटिव साइंस क्या करेगा, पूरी सिचुएशन बताएगा बट क्या होना चाहिए था ये नहीं बताएगा. इट इज ओनली अ लाइट गिविंग साइंस. हाँ, लाइट डाल रहा है बट इट इज नॉट अ फ्रूट गिविंग. सजेशन कुछ नहीं देगा, जो चल रहा है अच्छा चल रहा. इफ अ पर्सन इज हैविंग मनी, वेदर ही वॉन्ट टू स्पेंड इट ऑन सिनेमा, पिक्चर, लिकर और बुक्स, इट इज एंटायरली हिज बिजनेस. इट इज नॉट द बिजनेस ऑफ इकोनॉमिस्ट टू सजेस्ट हिम. किसी के पास 100 रुपए हैं, उसको दारू पीनी है या उसको सिगरेट पीनी है, उसको बुक्स खरीदनी है, उसको सिनेमा देखना है, ये उसका खुद का बिजनेस. इकोनॉमिस्ट विल नॉट सजेस्ट. इस टाइप का साइंस है, उसको बोलते हैं पॉजिटिव साइंस. इकोनॉमिस्ट विल नॉट सजेस्ट. इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिक इज प्योरली अ लाइट गिविंग साइंस. इकोनॉमिक्स इज अ लाइट गिविंग, ऐसा किसका बोलना है, पॉजिटिव वालों का, सिर्फ लाइट. वेयर एज नॉर्मेटिव वालों का बोलना नॉन नॉर्म. सजेशंस मस्ट बी गिवन, सजेशन देना जरूरी है. इकोनॉमिक्स शुड बी बोथ लाइट गिविंग एज वेल एज फ्रूट गिविंग. लाइट तो डाल ही रहा है और उसके बेस्ट फ्रूट, मतलब बेस्ट फ्रूट गिविंग, उससे बेस्ट कैसा निकाले जा सकता है वो भी बताएगा. इसको कौन सा बोलते हैं, नॉर्मेटिव. सो देखो पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव. पहले पॉजिटिव मीन्स साइंस दैट प्रेजेंट द होल सिचुएशन बट डज नॉट पास जजमेंट, जो पूरी सिचुएशन बताएगा बट जजमेंट नहीं देगा. वेयर एज नॉर्मेटिव इज अ पॉजिटिव साइंस प्लस वो सजेशन भी देंगे, पूरी सिचुएशन बताएंगे प्लस. सो देयर इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन इन द फेवर ऑफ फ्रूट गिविंग एस्पेक्ट. इकोनॉमिक्स शुड बी बोथ लाइट गिविंग एंड फ्रूट गिविंग. नॉर्मेटिव वाले क्या बोल रहे हैं, इकोनॉमिक्स क्या है, लाइट गिविंग एज वेल एज फ्रूट गिविंग. वेयर एज पॉजिटिव वाले बोल रहे हैं इकोनॉमिक्स इज प्योरली लाइट गिविंग, विल प्रेजेंट होल सिचुएशन बट डज नॉट पास जजमेंट. हियर सजेशंस आर गिवन. यहां पे इट इज बेस्ड ऑन कॉजेज एंड इट्स इफेक्ट्स, कारण और उसके परिणाम. कॉजेज मतलब कारण, इफेक्ट यानी उसके परिणाम, क्या कारण हुआ और उसके क्या परिणाम हुए, खत्म. क्या होना चाहिए था ये हमें नहीं पता. वेयर एज नॉर्मेटिव इज बेस्ड ऑन एथिक्स, एथिक्स एंड मॉरेलिटी. हियर सजेशंस, इट इज नॉट द जॉब ऑफ इकोनॉमिस्ट टू सजेस्ट वॉट टू डू. अ पर्सन कैन स्पेंड हिज मनी इधर ऑन लीकर, ऑन ड्रग, ऑन मिल्क, सिनेमा. इट इज एंटायरली हिज बिजनेस हाउ टू यूज हिज मनी. एन इकोनॉमिस्ट शुड नॉट सजेस्ट हिम. इकोनॉमिस्ट शुड नॉट सजेस्ट हिम. इट इज एंटायरली हिज बिजनेस. वेयर एज नॉर्मेटिव वालों का क्या बोलना है, सजेशंस आर गिवन.
एडवोकेटेड, इसको किसने सपोर्ट किया? रॉबिन्स. और ये किसने? मार्शल पीगू हिक्स. इनका बोलना इकोनॉमिक्स इज अ नॉर्मेटिव सजेशन. सो बिजनेस इकोनॉमिक्स क्या है? पॉजिटिव और नॉर्मेटिव? सो बिजनेस इकोनॉमिक्स इज अ नॉर्मेटिव, जो आपको सजेशन देगा क्या करना चाहिए. बिजनेस इकोनॉमिक्स नॉर्मेटिव और प्रिस्क्रिप्टिव, उसको प्रिस्क्रिप्टिव भी बोलते हैं. प्रिस्क्रिप्टिव आ सकता है एग्जाम्पल. प्रिस्क्रिप्टिव इन द नेचर, इट सजेस्ट द एप्लीकेशन ऑफ इकोनॉमिक प्रिंसिपल विथ रिगार्ड टू द पॉलिसी फॉर्मुलेशन, डिसीजन मेकिंग, फ्यूचर प्लानिंग. हाउएवर, फर्म आर टू एस्टेब्लिश वैलिड डिसीजन रूल्स, दे मस्ट बी थरोली अंडरस्टूड देयर एनवायरमेंट. दिस रिक्वायर द स्टडी ऑफ पॉजिटिव और डिस्क्रिप्टिव. इसको बोलते हैं प्रिस्क्रिप्टिव और ये था डिस्क्रिप्टिव. पॉजिटिव मीन्स डिस्क्रिप्टिव, उसका भी स्टडी चाहिए. पॉजिटिव इकोनॉमिक्स का भी नॉलेज लगेगा, बिकॉज नॉर्मेटिव मतलब क्या होता है? पॉजिटिव प्लस सजेशन. सो प्रिस्क्रिप्टिव इन द नेचर. सो बिजनेस इकोनॉमिक्स इज अ नॉर्मेटिव या प्रिस्क्रिप्टिव. दस बिजनेस इकोनॉमिक्स कंबाइंस द एसेंशियल ऑफ नॉर्मेटिव एंड पॉजिटिव. दोनों ही थ्योरी उसको रखनी चाहिए, बट द मोर एम्फेसिस इज बींग ऑन फॉर्मर, पहले वाले. फॉर्मर मीन्स पहला. पहले वाला कौन सा था? नॉर्मेटिव. सो मेन एम्फेसिस इज ऑन नॉर्मेटिव. सो इकोनॉमिक्स इज नॉर्मेटिव इन नेचर. गेटिंग? आ गया सबको ध्यान में? सो ये सब फीचर्स थे. एक बार फिर से, फर्स्ट इज इकोनॉमिक्स इज साइंस. साइंस मतलब क्या था? रिलेशन ऑफ टू वेरिएबल. रिलेशन ऑफ वेरिएबल्स. हाँ, माइक्रो इकोनॉमिक्स. हाँ, बिकॉज सिंगल यूनिट, एक बिजनेस यूनिट का, इंडिविजुअल यूनिट का स्टडी करता है. दैट्स व्हाई इट इज बेस्ड ऑन माइक्रो. हाँ, बट इनकॉर्पोरेट बिजनेस एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, ये यहाँ पे उसको एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का भी ध्यान में रखना पड़ेगा. इसके लिए इसको मैक्रो, बिजनेस इकोनॉमिक्स में मैक्रो का भी पार्ट आता है. इट इज अ आर्ट. आर्ट मीन्स प्रैक्टिकल एप्लीकेशन. देन ये मेनली यूज करता थ्योरी ऑफ मार्केट एंड प्राइवेट एंटरप्राइज. प्रैग्मेटिक अप्रोच मतलब रियलिस्टिक. इट इज नॉट अ थियोरेटिकल, इट इज अ प्रैक्टिकल. ओके, अप्रोच, प्रैग्मेटिक अप्रोच एज इट टैकल प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स विद द फर्म फेस इन द रियल वर्ल्ड. नेक्स्ट इज इंटरडिसिप्लिनरी, दूसरे डिसिप्लिन से भी इसका रिलेशन है. एंड लास्ट इट इज नॉर्मेटिव, मीन्स प्रिस्क्रिप्टिव या सजेशंस आर गिवन. आया समझ में? बढ़ते हैं आगे. नेक्स्ट लास्ट पार्ट इज द स्कोप ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स. बिजनेस इकोनॉमिक्स का में क्या क्या आता है? सो बिजनेस इकोनॉमिक्स कवर बोथ माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड मैक्रो. माइक्रो मतलब ऑपरेशनल एंड इंटरनल इश्यूज, एंड मैक्रो इज द एनवायरमेंटल और एक्सटर्नल इश्यूज. तो बिजनेस इकोनॉमिक्स, देयर आर टू कैटेगरीज ऑफ बिजनेस इश्यूज विच इकोनॉमिक थ्योरीज कैन डायरेक्टली अप्लाई. सो दो इश्यूज हैं, ऑपरेशनल एंड इंटरनल. फर्म के इंटरनल इश्यूज माइक्रो इकोनॉमिक्स के थ्रू सॉल्व होंगे, और एक्सटर्नल एंड एनवायरमेंटल दैट इज मैक्रो. सो माइक्रो इकोनॉमिक अप्लाई टू द ऑपरेशनल और इंटरनल इश्यूज फॉल विद इन द प्रीव्यू ऑफ मैनेजमेंट्स कंट्रोल. ऑल दोज इश्यूज दैट अराइज विद इन द ऑर्गेनाइजेशन एंड फॉल विद इन द प्रीव्यू ऑफ कंट्रोल ऑफ मैनेजमेंट. जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रॉब्लम आए और जो मैनेजमेंट के हाथ में, उनको हम कौन से इश्यूज बोलेंगे? माइक्रो इकोनॉमिक या इंटरनल या ऑपरेशनल इश्यूज. उनको जनरली बोला जाता है इंटरनल या ऑपरेशनल. इंटरनल एंड ऑपरेशनल इश्यूज, फॉर एग्जांपल डिमांड एनालिसिस, प्रोडक्शन, इन्वेंट्री, स्टॉक, प्राइसिंग, रिसोर्स एलोकेशन, प्रॉफिट एनालिसिस, रिस्क. अब आते हैं मैक्रो. मैक्रो इकोनॉमिक अप्लाइड टू द एनवायरमेंटल एंड एक्सटर्नल इश्यूज. मैक्रो इकोनॉमिक्स कहां पे अप्लाई होता है? एक्सटर्नल इश्यूज. माइक्रो होता है इंटरनल में, और एक्सटर्नल में मैक्रो, एक्सटर्नल और एनवायरमेंटल. ऐसे कौन से टाइप ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम? कैपिटलिस्ट, सोशलिस्ट. स्टेज ऑफ बिजनेस साइकिल, तेजी मंदी. नेशनल इनकम, एम्प्लॉयमेंट.
government economic policies like industrial policy, competition policy, monetary and fiscal policies, working of financial and capital market, socio-economic organization like trade unions, producer and consumer unions, cooperatives, social and political environments. So, ye sab kahan pe aayenge? Macro. Hai dhyan mein? So, micro, simple yaad rakhna, micro economics kahan pe apply hota hai? Operational ya internal issues, jo management ke haath mein rehte hai. Aur external ya environmental issues, kaun sa science apply hota hai? Macro. Getting? So, ye tha all about basics of business economics.